अस्सलामुअलैकुम। मेरे पास इस डोमिनियन बिजनेस सेंटर 2 में एक 7th फ्लोर पे ऑफिस आ रहा है बहुत ही अच्छे पैसों में। ऑलरेडी रेंट आउट है, 25,000 रुपये इसका रेंट आ रहा है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मुझसे रब्ता कर सकते हैं। ये बिल्कुल मेन गेट के पास है। ये ग्राउंड फ्लोर सारे ऑपरेशनल इसके 7th फ्लोर पे मेरे पास ऑफिस आ रहा है 550 स्क्वायर फीट का वेस्ट ओपन। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मेरी स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं।